even get to cross. Hey guys, welcome back to another video. This is Priyesh signing. In this video I will be showing you the audio and video quality of SJcam 4000. क्योंकि इंस्टाग्राम पे बहुत जन ने मेरे को डीएम किया था कि तूने अनबॉक्सिंग के वीडियो में क्वालिटी ऑडियो क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी तो डाला है नहीं. सो इफ़ यू आर नॉट फॉलोइंग मी ऑन इंस्टाग्राम, डू फॉलो द लिंक इन डिस्क्रिप्शन. एंड इफ़ यू आर वॉचिंग माई वीडियो फॉर द फर्स्ट टाइम, डू सब्सक्राइब टू अवर चैनल. ऑडियो एंड वीडियो क्वालिटी ऑफ SJcam 4000. इसकी ऑडियो क्वालिटी तो मेरे को बहुत अच्छी लगी, तो इसको एक्सटर्नल माइक जॉइन करने की ज़रूरत नहीं है. और मैं अभी ये 1080p पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ. एज़ कम्पेयर टू नॉर्मल कैमरा ये कैमरा बहुत अच्छा है. और मैंने बहुत यूट्यूब पे सर्च किया था, मतलब कैमरा लेने से पहले, तो मेरे को सब इसमें दिखाया था कि वीडियो के पहले वीडियो के सामने पर्पल पैच आता है, पर मेरे कैम में तो नहीं आ रहा है. तो आई थिंक सो कि SJcam ने कैमरा अपग्रेड किया है, तो ये कैमरा तो बहुत अच्छा है. तो इफ यू लाइक टू परचेज दिस कैमरा, लिंक इन